फोनिक साउंड क्या होगा? प अ ब पब, प अ ब पब। अब यहाँ पे क्या एन यू बी नब, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? न अ ब नब, न अ ब नब। अब यहाँ पे क्या एच यू एम हब वाला वर्ड, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? ह अ ब हब, ह अ ब हब। अब यहाँ पे क्या टी यू बी टब वाला वर्ड, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? टब अ ब टब, टब अ ब टब। अब यहाँ पे क्या सी यू बी कब वाला वर्ड, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? क अ ब कब, क अ ब कब। अब हम यू जी अग वाले वर्ड देख लेते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है यू जी मग, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? म अ ग मग, म अ ग मग। अब यहाँ पे क्या पी यू जी पग वाला वर्ड, तो इसमें अब इसका फोनिक साउंड क्या होगा? प अ ग पग, प अ ग पग। अब यहाँ पे क्या जे यू जी जग वाला वर्ड, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? ज अ ग जग, ज अ ग जग। अब यहाँ पे क्या टी यू जी टग वाला वर्ड, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? ट अ ग टग, ट अ ग टग। अब यहाँ पे क्या बी यू जी बग वाला वर्ड, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? ब अ ग बग, ब अ ग बग। अब यहाँ पे क्या एच यू जी हग वाला वर्ड, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? ह अ ग हग, ह अ ग हग। अब यहाँ पे हम यू एन अन वाले वर्ड देख लेते हैं, तो चलिए पहला वर्ड कौन सा है ये देखते हैं। पहला वर्ड है एस यू एन सन, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? स अ न सन, स अ न सन। अब यहाँ पे क्या एफ यू एन फन, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? फ अ न फन, फ अ न फन। अब यहाँ पे क्या जी यू एन गन, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? ग अ न गन, ग अ न गन। अब यहाँ पे क्या आर यू एन रन, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? र अ न रन, र अ न रन। अब यहाँ पे क्या बी यू एन बन, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? ब अ न बन, ब अ न बन। अब यहाँ पे क्या यू टी अट, तो इसके कौन से वर्ड है ये पहले देख लेते हैं। पहला वर्ड है ब्यूटी बट, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? ब अ ट बट, ब अ ट बट। अब यहाँ पे सी यू टी कट, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? क अ ट कट, क अ ट कट। अब यहाँ पे क्या एच यू टी हट, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? ह अ ट हट, ह अ ट हट। अब यहाँ पे एन यू टी नट, तो इसका साउंड क्या होगा? न अ ट नट, न अ ट नट। अब हम कुछ यू एम अम वाले वर्ड देख लेते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। पहला है जी यू एम गम, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? ग अ म गम, ग अ म गम। अब यहाँ पे क्या एस यू एम सम, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? स अ म सम, स अ म सम। अब यहाँ पे क्या एच यू एम हम वाला वर्ड, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? ह अ म हम, ह अ म हम। अब यहाँ पे एम यू एम वाला मम वाला वर्ड, तो इसका फोनिक साउंड क्या होगा? म अ म मम, म अ म मम। तो आज के लिए बस इतना ही। टेक केयर, बाय बाय।